ऐसा कौन सा पक्षी है जो रात भर रोता है? आपका ऑप्शन है ए फ्लेमिंगो, बी लायर बर्ड, सी चातक, डी हमिंग बर्ड। जो आदमी अपने मां को दिल से प्यार करता है वहीं वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेगा, वो कंजूस व्यक्ति ही होगा जो अपने मां के लिए भी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करेगा। सही जवाब है ऑप्शन बी लायर बर्ड।